everyone, welcome to our channel Coffee with Coach. Today we have brought to you the Tcs Codevita interview. How to prepare for Tcs Codevita interview. In this video, we'll be telling you all the tricks to crack this interview. Hum log aapse ye bhi discuss karenge ki which are the section which is highly beneficial for you. I know Tcs Codevita interview. See guys, if you are going for Codevita, you yourself has achieved a very big thing. So, pehle us cheez ko socho. So, in this video, we'll be discussing about the Tcs Codevita interview in details. We will also cover the minute portions which you should do before you enter the interview hall. We'll also give you the details which are the favorite question that your interview loves to hear. There are certain questions in this, you will see, which we will discuss, that these parts are very important. Means those parts will be very important, whichever, even if you don't write. Some people have a misconception that this part I have not written in my CV, so they won't ask about it. But please guys, there are certain parts in the interview, kuch parts aise hote hain jo aapne nahi bhi apne CV mein likha hai, to wo usse poochte hain, to wo kaun si part hai, aise kaun si cheeze hai jo aapko zarur se karna padega, ye sab hum is video mein aapse share karenge. This is an overall, हम आपको जो बताएंगे, this is an overall video about both the rounds. Basically, you will have two rounds. I know many of you have more questions like how many rounds will be there, MR round will be there, HR के साथ. Let me be very clear to you, TCS में क्या होता है, the first round is always the most important round. Now we will discuss the first round, क्योंकि the first round सबसे important होता है, उसमें ही they will judge you. वो आपको देख लेंगे कि whether you are compatible to join TCS or not. The first round is a very important round in any interview, whether it's a Codevita or Ninja का. But in Codevita, ये पहला round आपको बहुत अच्छे से clear करना पड़ेगा, because this first round will also matter whether the course that you have, because for the course जो आप जिस course के लिए यहाँ बैठे हो, that course you have solved or not. Because sometimes it is seen that you will tell others or you will sit with some other senior or someone and you will solve the course. So this round is very important. So prepare well for your first round. We have talked for your convenience. हमने बहुत लोगों से बात किया है. I know ये video थोड़ा सा आपके पास late आया है. This video took some time to come. We are really sorry for it. But in actual, we were actually discussing the same thing, this about Codevita interview, with some panel members, with some senior who has already gone through this Codevita interview and who are working in TCS. So for that, हमने ये video एक उन सबसे एक research kind of किया है, और उसके बाद हम आपके पास ये video लेके आए हैं. So before moving on to the first round, एक बहुत important चीज होता है जो आपको बहुत importantly सुनना है. They will brief you about the company, but it is always not mandatory. In some cases we have seen, हमने 8 से 9 लोगों से बात किया, but 7 out of that 9 people has told us they will brief. So पहले सबसे पहले some people HR or someone from TCS will come and will brief you कि what the TCS people is expecting, because as you know you have cracked the Codevita, which is a really big thing in TCS, and आपको दूसरे आपके ages के जो आप दूसरे way में जा रहे, जैसे Ninja या उससे आपका salary package ही नहीं, आपको एक role भी अच्छा मिलेगा जो Codevita के थ्रू जाते हैं, तो उसको पहले ये ब्रीफ कर दिया जाता है कि व्हाट रोल दे विल एक्सपेक्ट फ्रॉम यू, व्हाट इज टीसीएस. नॉट इन अ मच, दे वोंट गिव यू अ डिटेल अबाउट इट, बिकॉज ऑफ कोर्स इफ 20 पीपल आर देयर, ऑफ कोर्स ऑल द 20 पीपल वोंट बी सिलेक्टेड. सो अगर वो आपको ज्यादा बताते हैं, सो इट विल बी नॉट बेनिफिशियल फॉर दोज पीपल हु आर नॉट सिलेक्टेड. सो इन दैट वे ये पहले राउंड में आपको बस बताते हैं कि हाँ, व्हाट दे आर एक्सपेक्टिंग हियर इंटरव्यू पैनल एंड एवरीथिंग, आपको छोटा मोटा थोड़ा ब्रीफ कर देंगे. सेकेंड ऑफ ऑल, ये चीज तो आपका इंडक्शन में होता ही है. कंपनी के बारे में यहाँ वो ब्रीफ नहीं करते. बहुत जन सोचते हैं कि फर्स्ट थिंग एंड फॉरमोस्ट थिंग, वेन एवर यू आर गोइंग फॉर एनी इंटरव्यू, यू शुड नो अबाउट द कंपनी. पीपल फील लाइक मैंने ये बोल दिया मैम ने कि दे विल ब्रीफ, तो मुझे कंपनी के बारे में ज़्यादा जाने का जरूरत नहीं है. नहीं, क्योंकि हर कंपनी में, स्पेशली टीसीएस में, इफ़ यू गेट द ज्वाइनिंग लेटर, उसके बाद आपका एक इंडक्शन होता है जिस दिन आप पहला ज्वाइन करते हैं, एंड दैट इंडक्शन विल बी नियर अबाउट 3 डेज का इंडक्शन. सो उसमें आपको बहुत ज़्यादा आपको टीसीएस के बारे में वो लोग बताएंगे, तो आप वो सब चीज़ें, आप पहले, सबसे पहले चीज़, अब कोई टीसीएस में जाने के पहले, इंटरव्यू के पहले, कुछ करो या ना करो, टीसीएस के बारे में बहुत अच्छे से पता लगाओ.
हमने ऐसे एक वीडियो बनाया भी था, तो आप हमारा एक इंटरव्यू के ऊपर में एक जाइएगा एक वीडियो, उसमें हम टीसीएस के बारे में एक पूरा बताया कि वाई टीसीएस एंड ऑल, तो उस वीडियो को आप देख सकते हो, वो दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनी इंटरव्यू। सो आप पहले उस वीडियो को अच्छे से देखना, तो इसमें आपको एक ब्रीफ किया जाएगा कि अबाउट द कंपनी। सो कमिंग ऑन टू द मेन पॉइंट्स, द फर्स्ट राउंड, राउंड वन विच विल बी योर टेक्निकल राउंड। सो टेक्निकल राउंड, एज आई हैव टोल्ड यू बिफोर ऑल्सो, इट विल बी अ वेरी इंपॉर्टेंट राउंड फॉर यू टू क्रैक द इंटरव्यू, बिकॉज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग इज टेक्निकल, बिकॉज दिस इज द ओनली राउंड वेर मास पीपल विल बी रिजेक्टेड एंड समवन विल बी सिलेक्टेड, वेरी फ्यू, इट कैन बी अ रेशियो ऑफ 10:1 ऑल्सो। सो एंड वन थिंग कीप इन माइंड गाइज, don't think that you have cracked the code that means TCS will select you, there are other more parameters that they will see, सिर्फ एक अच्छा कोडर बनने से ही वो सेलेक्ट नहीं करते, क्योंकि एक लेट मी बी क्लियर, एक MNC में सिर्फ एक टेक्निकल नॉलेज के साथ साथ बहुत कुछ पीपल स्किल्स, बहुत कुछ रिक्वायरमेंट्स होता है। सो द टेक्निकल राउंड में अगर मैं एक चीज आपको क्लियर कर देती हूँ कि अगर आपको लगा होगा दैट यू ऑल आर थिंकिंग दैट येस मैंने तो कोड क्रैक कर लिया है, बट कोडिंग क्रैक करना इज नॉट अ बिग थिंग नाउ, कोडिंग क्रैक करना वॉज अ वेरी बिग थिंग टू कम इन टू द VI, पर्सनल इंटरव्यू राउंड, बट इफ यू हैव कम इन टू दिस इंटरव्यू राउंड देर आर सो मेनी अदर पैरामीटर्स दैट दे विल लुक ऑन, बिकॉज एज आई टोल्ड यू दिस इज अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म, सो वेन दे आर एक्सपेक्टिंग थिंग्स, वेन यू आर कमिंग फॉर वाया कोडविटा, दे विल एक्सपेक्ट मोर टेक्निकल थिंग्स फ्रॉम यू रिगार्डिंग ऑल द थिंग्स, जैसे आपने जिसमें सॉल्व किया है हर चीज़ आपको इंपॉर्टेंट होता है, तो हर चीज़ को आपको ध्यान देना है, वो हम बताएंगे, मैंने अलग अलग पॉइंट्स में उसको तोड़ दिया है, तो उस हिसाब में मैं आपको अलग अलग वाइल एक्सप्लेन यू एवरीथिंग। सो मूविंग ऑन, सो हियर यू कैन सी डिटेल ऑन योर रिटर्न कोड्स, वॉट डिटेल ऑन योर रिटर्न कोड दे कैन आस्क यू, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग रीड द कोड, If you remember, जो भी कोड आपने लिखा है read the code and go, आपने कौन सा कोड लिखा था, आपने क्या लॉजिक यूज किया, लॉजिक इज वेरी इंपॉर्टेंट, सो लॉजिक इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर, वाई, बिकॉज टू चेक whether यू हैव written दैट कोड or नॉट, there विल बी पैनल जो आप उनके पास भी वो कोड्स होंगे जो प्रोग्राम आपने लिखा है कोडविटा में, सो आप उसका लॉजिक जरूर से लिखना, यू हैव टू नो, देव कैन आस्क यू क्वेश्चन ऑन दैट, वॉट लॉजिक हैव यू यूज, कैन यू टेल मी सम पार्ट ऑफ द कोड, आपने वाई डिड यू यूज दिस वन, बिकॉज ईच कोड में, लेट मी बी क्लियर टू यू, हर कोड का आप भी जानते होंगे कि अलग अलग वेज होता है सॉल्व करने का, आप प्राइम नंबर का भी दो वेज होता है, आप अलग वेज में हर चीज को अलग सॉल्व कर सकते हो, सो विच एवर लॉजिक दैट यू हैव यूज्ड ड्यूरिंग द कोडविटा एग्जाम तो आपको याद भी होना चाहिए, तो वो दे कैन आस्क यू क्वेश्चन, व्हाई हैव यू यूज्ड दिस वन, विच लॉजिक हैव यू यूज्ड, इससे क्या हुआ था, व्हाट पार्ट हैव यू यूज्ड, व्हाट डू यू मीन बाय दिस, अगर आपने कोई फंक्शन कॉल किया था तो व्हाई डू यू नीड टू कॉल दिस फंक्शन, दिस काइंड ऑफ चीजें वो पूछेंगे, सोचिए आपने इनहेरिट किया हो तो आपको इनहेरिट करने का क्या जरूरत है, दे कैन आस्क यू व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ इनहेरिटेंस, क्यों इनहेरिटेंस कर सकते हैं हम, रिकर्शन का क्या होता है, सो ये सब चीजें आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे किसी का कोड अगर रिकर्शन के ऊपर है तो वो रिकर्शन के ऊपर आपको दूसरे कोड्स भी देंगे, आई हैव सीन इवन सम पीपल टोल्ड मी, ऐसे भी होता है जैसे आपका वो कोड था, टू चेक दैट यू ओनली हैव रिटन दैट कोड, उससे आपको क्या करेगा, वो कुछ चीजें को चेंज कर देगा, आई मीन टू से कि दे विल चेंज सम पार्ट ऑफ द कोड, लाइक इट वॉज लाइक अ फिबोनाकी, तो फिबोनाकी सीरीज को वो चेंज करके एमस्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, वो ऐसे भी कुछ कर सकते हैं, किंतु उसके बैक ऑफ द कोड में वो लॉजिक होगा, सो अ काइंड ऑफ दिस यू कैन, दे कैन मैनिपुलेट द कोड अकॉर्डिंग टू देयर ओन नीड्स, मे बी देयर वाज अ सम कंडीशंस था दैट इफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू 100 देन ओनली यू शुड रीड इट, इट मे हैपन देन वो एक कोड देने बोल दे कोई भी अलग, अगर ये इफ एन इज ग्रेटर देन इक्वल टू 100 राइट दैट कोड विद दैट, अगर एन ग्रेटर देन 100 होगा तो उसको छोड़ के उसको प्राइम नंबर प्रिंट करा दो, ऐसे कुछ हो, ऐसे भी हो सकता है आपके पास, इट वॉन्ट बी अ वेरी डिफिकल्ट थिंग, बट ऑफकोर्स जिसने कोड, लेट मी बी क्लियर हियर, जिसने कोड किसी और से करवाया है इट विल बी अ नाइटमेयर फॉर देम, इट बिकम्स डिफिकल्ट बिकॉज दे आर अ वेल ट्रेन पीपल सिटिंग देयर, ऑल द पीपल्स, ऐसे दूसरे इंटरव्यू में क्या होता है कि उतने जो नॉर्मली 10 साल के एक्सपीरियंस पीपल आर डूइंग, ऐसा जरूरत नहीं होता है कि वो स्पेशलाइज पीपल ही बैठे, सोचिए आप बोलते हो कि मैं सी में, अब मैं दूसरा इंटरव्यू उसको ले लेती हूँ, जैसे जो निंजा या जैसे पहले ऑफ कैंपस होता था, पहले जैसे ऑफ कैंपस होता था तो उसमें क्या होता था कि पीपल आर लाइक
आपने बोला कि माय स्पेशलाइजेशन आई एम वेरी गुड एट सी, आई एम वेरी गुड एट जावा, बट द पीपल हु सिटिंग इन फ्रंट ऑफ यू मे बी हैव अ गुड नॉलेज इन SAP, मे बी हैव अ गुड नॉलेज इन .NET. सो व्हाट पॉजिटिव थिंग दैट यू यूज टू गेट इज लाइक, ऑफ कोर्स एवरी वन आफ्टर 10 years दे वोंट रिमेंबर मच अबाउट सी एंड जावा दैट टाइम बिकॉज दे आर अ वेल प्रोफेशनल वर्किंग इन फॉर .NET. सो दे विल आस्क यू बेसिक क्वेश्चन, बट हियर दैट डजंट वर्क आउट. Because the people, if you say Java, Java people will be there to ask you question on Java. And trust me, it won't be a very easy. So, whichever language have you used, like in C, if you write the program, apne program Java mein likha hai, toh you should be well versed with Java. अब हर चीज को जावा को वो आप जो पूछेगा वो आप बोल सकते हो. सो गाइज लेट मी बी क्लियर, आपको इतना एक बड़ा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है सो आप उतना चीज़ों को हैंडल भी कर सको. ऐसे भी है बिकॉज देयर एक्सपेक्टेशन फ्रॉम यू विल बी हाई. सो जैसे कि मैं आपको बोल रही थी कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, आपसे वो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन कर रहे होंगे. सो इन दैट वे प्लीज़ प्रिपेयर योर सेल्फ दैट यू कैन आंसर. तो गाइज आप बहुत अच्छे से अपना बेसिक्स भी करो. बहुत जन ये करते हैं कि एंड ये मिथ मत रखना, डोंट कीप दिस मिथ दैट ओ दिस इज़ अ वेरी बिग एग्जामिनेशन, कोडविटा इज़ अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म, आई विल ओनली गो टू सम बिग हाई फाई क्वेश्चंस, बट दे कैन आस्क यू सम बेसिक्स ऑल्सो. सो बी प्रिपेयर्ड विथ एवरीथिंग. So, moving on to the next thing, first of all, before ending this part, I'll tell you, for written codes, be prepared everything, even in your code, agar aapne koi bhi function use kiya, recursion use kiya, string use kiya, anything, you should be very, if, haan, and then shorting, some program in your examination needed shorting. So, remember, algorithm is also their favorite question. So, aap bahut achche se all kind of short, heap short se leke, har kind of short ko aapko achche se karna hai, because they may ask you questions about shorting also. And it may be a questions like one of the guy told me in his program there was some kind of bubble short that he used. So with that bubble short they asked him to write about selection short and heap short. So it's not that I have done in bubble short only, so I'll prepare that also. So if your shorting is there, then prepare all the kind of a shorting. They may ask you to write algorithm also for that. So moving on to the next part. Your final year project, it is also a very important thing because it's been seen that whatever your final year project will be, they will ask you question regarding that because वो आपसे expect करते हैं that you make something good in your final year project. Means this is the only thing that you can show them that this is a practical implementation that you have done. So guys, you should also show what is an extra thing. Maybe it may happen, you may have a question कि मेरा final year project इतना ज़्यादा ये नहीं था, इंटरेस्टिंग नहीं था या दिखाने लायक, या ऐसा कुछ नहीं है. देन ट्राई टू मेक इट इंटरेस्टिंग, ऐसा कुछ बता, ओ आई हैव यूज दिस. आई नो अ फ्रेंड ऑफ माइन जिसने आर्डिनो में बनाया था प्रोग्राम. सो वॉट ही टोल्ड इज लाइक, आई हैव यूज दिस बट दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन रोबोटिक्स बिकॉज वी नो आर्डिनो हम लोग यूज करते हैं. एंड वॉट हैपन, ही वेरी ब्यूटिफुली एक्सप्लेन द रोबोटिक्स. इस प्रोजेक्ट वॉज नॉट दैट बहुत ज़्यादा अच्छा था, बट उसने बहुत अच्छा ही कनेक्टेड द डॉट्स वेरी नाइसली. सो यू शुड ऑल्सो लर्न सम टैक्टिक्स रिगार्डिंग दैट. अगर ये नहीं है तो थोड़ा सा बेंड करके उसे बहुत अच्छा, मीन्स द वेन यू आर स्पीकिंग टू द अदर पर्सन, द पर्सन इन फ्रंट ऑफ यू शुड बी लाइक ओ वाओ, द पर्सन इन फ्रंट ऑफ यू शुड बी इम्प्रेस. आपको इम्प्रेस करना. एंड रिमेंबर देर वॉन्ट बी अ वन पर्सन टेकिंग योर इंटरव्यू, सो इट बिकम्स डिफिकल्ट. एक आदमी है तो इजिली इंटरव्यू, हाँ भाई ठीक है पसंद, तो आपको वो पैनल को भी खुश करना पड़ता है. सो ऐसे कुछ कीजिए. अगर आपका फाइनल ईयर, माई सजेशन वुड बी, इफ योर फाइनल ईयर प्रोजेक्ट वॉज नॉट वेरी इंटरेस्टिंग लुक्रेटिव, देन वॉट यू शुड डू इज लाइक यू जस्ट टेल देम like this is this, but it has a huge application in this field and this field is this this, and we can, so it may, they may ask you a question ki you may think that this is
दिस ये बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग थिंग है. सो डू यू हैव एनी आइडिया, सो प्रिपेयर फॉर दिस ऑल्सो. लाइक अगर आपने सोचो एग्जाम्पल, आपने माइक्रो प्रोसेसर से कुछ लेके काम किया हो या कोई भी चीज़ लेके काम किया, आपने एक प्रोग्रामिंग को डिज़ाइन किया था, सो वॉट यू कैन टेल, हाँ दिस हैज़ अ बेटर इम्प्लीमेंटेशन ऑन दिस, दिस वॉज अ बेसिक थिंग दैट वी मेड, बट आई हैड एन आइडिया, मेरा एक विजन था, माई विजन वॉज टू दैट विद दिस आई कैन डू दिस ऑल्सो दिस, तो दे विल बी इम्प्रेस. सो दिस इज अ वेरी स्मॉल tip to you, so you can use that in that way. So moving on to the next part, CV. CV, question on CV is a very important, and this is like a very common thing. अगर आपने सीवी में कुछ भी लिखा हो तो वो चीज़ें आपको प्रिपेयर करना ही चाहिए. जैसे आई एम नॉट टेलिंग अबाउट फुटबॉल गेम्स बिकॉज आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस, बिकॉज दिस इज अ वेरी कॉमन थिंग. इफ यू हैव रिटन फुटबॉल यू शुड नो सम अचीवमेंट्स, बट इन कोडविटा स्पेशली इफ यू हैव रिटन लाइक आई नो डेटा स्ट्रक्चर, आई नो DBMS, सो दे विल आस्क यू क्वेश्चन, एंड डोंट थिंक दे विल आस्क यू क्वेश्चन अगर आपने DBMS लिखा है तो टेल मी वॉट इज एसेट प्रॉपर्टी और टेल मी अबाउट दिस what DBMS do, so this kind of question don't expect. So I'm telling you now also, if you have going for Codevita, their expectation from you will be more. So they may question about database, what database have you worked with, any database previously, so aise type ke questions aapke paas aa sakte hain. DBMS data structure unka bahut zyada pasandida questions hota hai, to agar aapne kiya ho to aap yaad rakhiyega ki to go a very to have a deep inside knowledge on this too. थिंग अगर आपने कोई भी एक चीज़ मैंशन किया अपने सी वी में DBMS डेटा स्ट्रक्चर, देन दे विल आस्क यू श्योरली अ गुड क्वेश्चन फ्रॉम दिस. एंड अगर आपने नहीं भी किया होगा तो बेसिक ऑफ DBMS एटलीस्ट आपको आना चाहिए, बिकॉज डेटा बेस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इज अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट टू नो अबाउट वेन गोइंग फॉर अ TCS इंटरव्यू, बिकॉज इट्स द फेवरेट टॉपिक टू स्पीक ऑन. आई हैव नॉट सीन वेरी फ्यू इंटरव्यू में उसने DBMS नहीं पूछा. मैंने जितने से भी बात किया वो सबने पूछा, सबने मुझे बोला कि उनको लोगों सॉरी उनको इंटरव्यूअर ने DBMS के बारे में पूछा था. सो आप DBMS अच्छे से प्रिपेयर करो. और बाकी का CV का बात जैसे मैं बता देती हूँ, अगर सोचिए इफ यू हैव मेंशन इट ऑन पाइथन, say I'm good in Python, then they will of course ask you what why have you learned Python, Python में ऐसा क्या क्या important thing. So अगर आपने Python mention किया तो they will ask you various question on Python, future of Python, why have you learned this language, why not Java, why not Hadoop, so this kind of question can come to you. And second of all, as I wrote, choose your language wisely. Some people have like I know Python, basics of Python, I know basics of C, I know Java, बट आई ऑल्सो आई नो सी प्लस प्लस, सो मैंने चारों लिख दिया कि हाँ भाई आई एम वेरी गुड एट जावा बट आई नो सम दिस दिस दिस, बट डोंट थिंक दैट दिस पीपल विल बी इम्प्रेस कि यू नो ऑल द फोर लैंग्वेज. और जब आपको सी प्लस प्लस का या पाइथन का क्वेश्चन हुआ तो आप कुछ नहीं बोल पाए. गाइज इट इज़ नॉट दैट आपको सारा आना चाहिए, दिस इज नॉट अ मैंडेटरी थिंग. सो आप वॉट यू शुड डू इज लाइक विच एवर यू नो अच्छे से यू राइट दैट. You can tell at some point of time, yes, not via your CV, via your answer. You can tell, yes, sir, I know Java and all. I have a basic knowledge of other language, because it may happen that sometimes they will ask you, you can write this code on Java, but can you write this code on C or C++? Then you can say, yes, I can. Or you can say, my logic will be same, so I can write the logic. But toh aapko keywords aane chahiye, toh you can directly tell them, sir, I can give you the logic, because logic is more or less same only, but keywords I don't know. So this is a thing you can tell them. So let me be one thing from this point, aap le sakte ho ki whichever you are very confident in, wahi cheez aap batao, wahi cheez apne CV mein rakho, koi bhi cheez regarding anything, whichever you are confident, then only. Agar aapne likh diya ki I have done this, I am C certified by IIT Bombay for example, and aapko C kuch aata hi nahi hai, कुछ भी ऐसे कुछ चीज़ें, फेक चीज़ें अपने प्रोफाइल में मत लिखिएगा सीवी में. डोंट राइट ऑल दिस थिंग्स, बिकॉज विच एवर थिंग यू आर राइटिंग, मेक श्योर दैट यू आर वेरी कॉन्फिडेंट टू आंसर ऑन दैट एनी क्वेश्चन. इवन इफ यू हैव नॉट डन समथिंग, डोंट राइट दैट, इट वॉन्ट मेक योर सीवी अट्रैक्टिव, रैदर इट विल एंड यू अप इन अ प्रॉब्लम. सो ऐसे कुछ चीज़ें आप मेंशन मत करो. तो सीवी को अच्छे से लिखना एक बहुत इंपॉर्टेंट है. हमने एक सीवी के ऊपर एक वीडियो भी बनाया, अगर आपको सीवी पे कोई प्रॉब्लम है देन यू कैन गो ऑन टू दैट वीडियो, अदरवाइज एनी प्रॉब्लम यू कैन कमेंट अस, विल सॉल्व दैट प्रॉब्लम.
So next section we'll be discussing about some of the important questions over here. So that is very important for you. CV link I have given in the description. So aap wahan se CV ka link aap dekh sakte ho, how to make your CV. Because let me be clear, is exam ke liye aapka CV ek bahut important parameter aapko help karega. Next, here aapko dekh sakte ho, I have given some most important question. So I have told you before also, tell me what projects have you done. So which projects have you done, you have to be very clear about it. You have to have a great idea, means you have to be very clear about it. And what is the role that you have played? I have seen many of the times they will ask you question that what role have you played in that project. So like whether, because every project will have a different thing, like apne coding part samala tha, apne testing run kiya tha. For IT, अगर आपने कोई और भी चीज़ है जैसे आपका mechanical background, there are some people अगर वो background से आए तो you can also tell them that yes, हाँ मैंने ये run करवाया था. But make sure कुछ जगह आप अगर coding को आप दिखा सकते हो, बहुत I know it becomes difficult for non-IT people because आपने ऐसे भी project किए होंगे जो उससे related नहीं है. But आप अगर उसको थोड़ा बहुत थोड़ा सा detail knowledge, if you can gain some detail knowledge from outside, like whether you can implement these things in somewhere through codes or not, if you can do that, that will be a very beneficial to you. So aap ye jagah dikha sakte ho. And project ke bare mein aap, you should know that, because then they will understand that you have done that project and you had played an important role in it. So my suggestion would be here, so be very clear about the project, because this is a very important and very common question that you have to face. Next is some code here which explains something creative. Like I told you before, in the coding section they may manipulate some part of the code. They may tell like you write some code from here which will change the this, or koi bhi different end part change kar de, ya koi bhi ek dusra output le hai. And second of all, I have seen some people, they even ask that which explain like creative. They will just ask you, write some creative code for us. अ कोड, ऐसे कुछ अलग सा कोड लिख के दिखाओ, कुछ अलग सा आउटपुट दिखाओ. सो ऐसे एक चीज़ आप प्रैक्टिस करके जाओ, यू विल गेट मेनी सच काइंड ऑफ आंसर्स इन गूगल. सो यू जस्ट गूगल इट आउट, यू विल गेट इट. गार्बेज कलेक्टर इन जावा, आई हैव सीन मेनी ऑफ द पीपल दे आस्क दिस क्वेश्चन. सो प्लीज ये क्वेश्चन को प्रिपेयर कर देना. एज आई टोल्ड यू बिफोर ऑल्सो, शॉर्टिंग एल्गोरिदम. सो दे विल आस्क यू कि आप टेल मी, tell us some sorting algorithm you know. If you tell them sorting algorithm, they can tell you to program. Like अगर आपने बोल दिया कि हाँ I know this bubble sorting, so they can ask you कि हाँ ठीक है इसके बारे में लिखो. Now what it works, now how is it different from that, why is it important, which sorting will you prefer in doing a program. If you have a code which you want to select, they may even give you a scenario कि ये एक program है, इसमें कौन सा sorting आपको use किया जा सकता है, and why not you are using that. So this kind of questions are important and they can ask you these questions. तो ये सब चीजें आप थोड़े से clear रखना. So मैं ये नहीं बोलूंगी now it's very hard अगर आप दो दिन में जाके sorting का पूरा कर लो, but the thing is like at least you should have a basic idea about sorting, what is sorting, which sorting is better, in which form. हर sorting का एक जगह होता है कि हाँ यहाँ पे बेस्ट होगा इंसर्शन, यहाँ पे बेस्ट होगा बबल. सो सिलेक्शन जो भी हो, आप अलग अलग कौन से जगह पे विच इज बेटर, यू शुड हैव दिस आइडिया, बिकॉज दैट विल ओनली हेल्प यू टू क्रॉस दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन. सेकेंड, राइट एल्गोरिथम फॉर शेल शॉट. दिस इज अ क्वेश्चन आई हैव सीन मेनी ऑफ द पीपल हैव गॉट दिस. सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, यू शुड गो थ्रू दिस. राइट हीप शॉट. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज राइट बेलमैन फोर्ड एल्गोरिथम. दिस दे हैव आस्क्ड, एज आई हैव टोल्ड यू, ये लोग क्या करते हैं, आपको ये भी पता होगा कौन सा शॉर्टिंग को कौन सा बोलते हैं. सो इट मे हैपन दैट यू डोंट नो द कॉमन नेम्स एंड ऑल. सो इन दैट वे आई टेल यू ऑल द शॉर्टिंग के बारे में. शॉर्टिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. शॉर्टिंग, लिंक लिस्ट, टैग, ये सारे चीज़, एरे, समवेयर स्ट्रिंग, दिस आर अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट यू हैव टू गो थ्रू. बाइनरी ट्री किसको बोलते हैं, क्या होता है उसका, सम प्रोग्राम्स विल सून गिव यू वन प्रोग्राम ऑन बाइनरी ट्री ऑल्सो. गो थ्रू दैट प्रोग्राम, इट विल बी वेरी बेनिफिशियल फॉर यू. सो आप ऐसे कुछ छोटे छोटे सेक्शंस को आपको क्लियर करना पड़ेगा लिंक लिस्ट के ऊपर. सो जैसे कि मैंने बोला, ऑल दिस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड गो थ्रू इट. नाउ हैव यू वर्कड ऑन एनी फ्रेमवर्क इन द पास्ट विच इन्वॉल्व डेटाबेस. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एज आई टोल्ड यू, दे लव डीबीएमएस एनीवे. सो आप डीबीएमएस डेटा, कोई भी डेटाबेस अगर आपने काम किया हो, कोई भी थोड़ा से पार्ट में काम किया, येस आई हैव यूज्ड इन दैट वे, सो यू कैन मैंशन. अगर नहीं भी किया हो तो ये क्वेश्चन आप प्रिपेयर करके चले जाओ.
This is one of a tricky question. They ask, find a general formula to add all odd numbers divided. They started him the question like this. Are you good in maths? So what I will tell you a background story first. Uska ek program tha, jo program was basically based on the some arithmetic formulas. Okay, he used some formulas. So from there he came. Do you think you are good at maths? He told, yes sir, I was good at maths. So tell me, prime number ka ek, they told him to write a prime number ka program. He was like, yeah, it is easy. But then he said, this can a 5-year kid can also write this kind of program. You, this is not the correct way. Then he understood, maine jaise aptitude mein prime numbers dekhti thi, I should do in that way. Then he solved in that way. Then he was like, okay, now give me a, generate a formula, give a general formula to add all numbers divided by 3. So this kind of question, as you can see, ek ke baad ek, this is called looping question. Ek question से दूसरे क्वेश्चन को लूप करके पूछा जा सकता है. सो बी प्रिपेयर्ड फॉर सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस. सो डेटा स्ट्रक्चर एंड डीबीएमएस, आई हैव मेंशन इट क्लियरली ओवर हियर. दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. यू शुड हैव अ बेसिक नॉलेज बिफोर गोइंग एंटरिंग इनटू द सॉरी बेसिक नॉलेज व्हाइल एंटरिंग इनटू द एग्जामिनेशन योर इंटरव्यू सेक्शन पैनल. सो डेटा स्ट्रक्चर एंड डीबीएमएस अब अच्छे से कर लो. दिस इज अ ट्रिक, दिस इज अ टिप फ्रॉम माई साइड. So now we will move on to the next round. Before that, please like our videos, guys. We are really working hard and we are making time for you guys to make our videos because we also have a packed schedule over here. So hum aapke videos banate hain aur aap jab like karte ho, it makes us feel good about it. We feel it appreciated and we feel ki humne jo kiya hai wo aapko acha lag raha hai. So in that way, please like our video. Agar aapko acha lage, please comment mein koi bhi agar suggestion ho ya koi bhi aur kuch aapko chahiye, please hame comments kijiye. So hum make sure ki hum apna कमेंट्स आपको रेगुलर बोलते रहे. सो मूविंग ऑन टू द राउंड टू. राउंड टू इज एन एचआर राउंड. एचआर राउंड डज नॉट होल्ड दैट पैरामाउंट इंपॉर्टेंस, बट ऑफकोर्स ऐसे होते हैं. इन दिस राउंड द सिलेक्शन रेशियो विल बी लाइक 9 out of 10. दिस राउंड इज बेसिकली बिकॉज उनको जो चेक करना होता है, वेदर इट्स योर कम्युनिकेशन, वेदर इट्स योर टेक्निकल, वेदर इट्स योर प्रेजेंस ऑफ माइंड, एवरीथिंग दे चेक इन द फर्स्ट टेक्निकल राउंड. Second round is basically a round which you also understand that you have got selected. And second of all, ये आपको इस round में आपको basic चीजें आपको पूछते हैं. जैसे they will ask you more about the company policy. They have a bond period if you know. So आपको bond period में you can work or not. Company policy they will explain you that जैसे आप ये काम कर सकोगे कि नहीं, हमारे ऐसे नहीं है. If they may ask you questions कि आप शायद यहाँ पे ये code लिखे हो, but ऐसे भी हो सकता है कि आपको different domain में काम करना, whether you ओके विद इट, नाइट शिफ्ट आप करोगे या नहीं. बिकॉज TCS has many, as you know, it's a service-based company. They give a support project. So, उस project में अगर specially only development project में night shifts नहीं होते, but तब भी आपको night shifts is a very important parameter in a service-based company. So, they will ask you whether you are comfortable with night shift or not. Third, they will ask you about whether you can shift or not, whether you are ready to relocate to different location or not. They will ask you such questions over here. It won't be a very hard. One tricky thing, they may ask you sub, once what happened, they ask such questions like this, ki if you get a chance to become an animal, which animal you want to become. So this is kind of question is to check your presence of mind. This is a question which I personally had to face in my HR route. So guys, there were various questions. So show your presence of mind there. Don't tell all the stupid answers like I want to be a dog. Yeah, I know, but this is what I have heard. There were people who were telling these answers, but don't be that lame. So be prepared. You can tell in that kind of question, there will be a tricky question that HR may ask you to see what presence of mind you are. Guys, you are going to get a job, not to become a slave. To remember that, अपने अच्छे से एग्जाम्स को देना, अच्छे से एचआर को. यू कैन आंसर द क्वेश्चंस, ऑलवेज बी स्मार्ट देयर, बी कॉन्फिडेंट, डू नॉट लूज योर पेशेंस ओवर देयर. सो दे मे आस्क यू सर्टेन क्वेश्चन, दे मे ऑल्सो टेल यू नो यू कैन नॉट डू. डोंट लूज योर पेशेंस, डोंट लूज योर टेम्पर. आराम से आंसर्स देना इस क्वेश्चंस में. दिस इज काइंड ऑफ ओनली अ फॉर्मेलिटी. सो आप अच्छे से एग्जाम दो. ऑल द वेरी बेस्ट फॉर योर एग्जाम. इफ यू गॉट एनी प्रॉब्लम, एनी डिफिकल्टी, प्लीज पिंग अस. यू हैव अ व्हाट्सएप नंबर. इफ यू डोंट हैव, देन दैट मीन्स यू आर नॉट इन अवर व्हाट्सएप ग्रुप. देयर विल बी डिस्क्रिप्शन लिंक में वी विल शेयर द इंटायर डिटेल अबाउट इट. यू जस्ट हैव टू फिल द फॉर्म. इन द आफ्टर फिलिंग द फॉर्म यू विल गेट अवर व्हाट्सएप लिंक. प्लीज ज्वाइन अस. वी आर रेडी टू हेल्प यू. वी आर वेरी हैप्पी टू हेल्प यू. सो प्लीज लाइक अस,
subscribers, and if you have not pressed the bell icon, press the bell icon, because now we are bringing every day a new video for you for your own benefit. So please don't miss any from video from us. All the very best for your interview. We wish you all get selected, and we wish aap sab aake hame bolo ki we are selected. We'll really feel pride for you. Thank you so much. Bye bye.